Let's unbox the parcel. What is this? बिना डिप्रेशन और डिसअपॉइंटमेंट के कोई अमीर नहीं हो सकता। स्ट्रेस फ्री कोई अमीर नहीं होता है। आपको अगर अमीर होना है, एंड आई एम नॉट बीइंग नेगेटिव अगेन, यू हैव टू गेट स्ट्रेस, यू हैव टू पुश योरसेल्फ टू द एज। अपना है तो लंबा करना है, 2 महीना 4 महीना स्टॉक नहीं चले कोई प्रॉब्लम नहीं है, बट दिमाग में होना चाहिए कि मेरा पोर्टफोलियो 4x इन 4 years होना चाहिए, नहीं तो नहीं होता है। बट अगर आप शेयर बाजार से अमीर होना चाहते हैं तो कम से कम 10x इन 10 years आपको करते रहना होगा, विच इज 26% CAGR। आप 10 लाख से शुरू हुए, 10 साल में 1 करोड़, 20 साल में 10 करोड़, 30 साल में हिसाब लगा लीजिए।